सोचो, जंगल में एक पेड़ को खतरा हो तो क्या वो अपने पास के पेड़ों को वार्निंग दे सकता है? सरप्राइजिंगली प्लांट्स केमिकल सिग्नल्स रिलीज करके अपने आसपास के प्लांट्स को कुछ डेंजर्स के लिए रिस्पॉन्स देने में इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और कुछ प्लांट्स की रूट्स फंगी के साथ अंडरग्राउंड नेटवर्क्स बनाती हैं, जिनके थ्रू न्यूट्रिएंट्स और केमिकल सिग्नल्स मूव कर सकते हैं। मतलब जंगल बिल्कुल साइलेंट नहीं होता, वहां कम्युनिकेशन का एक ऐसा नेटवर्क हो सकता है जो हमें दिखता ही नहीं।